अभी हम रुके हैं, पता नहीं कहाँ पे रुके हैं, हमको ना छोले कुलचे दिए दिल पे, तो हमने आज जो टेस्ट कर सबके लिए मंगवा लेते हैं एक, ठीक है? क्यों ना खाओगे बाबू? रुको जरा, सब्र करो। अभी तक तो नहीं खाने वाले थे। तो अभी गाइस शाम के 6 बज चुके हैं और फाइनली हम दिल्ली पहुंच। अभी इनको हमने मेट्रो स्टेशन पे ड्रॉप कर दिया यहाँ पे, ठीक है? बहुत मजा। वैसे कैसा लगा आपको हमारे साथ में? अच्छा लगा? आपको कैसा लगा? हाँ, अब आपको हल्द्वानी आना है, ठीक है? रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना।